ये हमारे पास टोयोटा तेंद्रा 2008 मॉडल है। इसकी स्टार्टर की रिले कहाँ पे लगी होती है ये आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूँ। इसका ये फ्यूज़ बॉक्स का कवर हम लोग निकालेंगे। ये बैटरी के बिल्कुल पास में इसका ये कवर निकालेंगे। और अगर आप लोगों के पास इसका कवर है तो इसमें इसकी डिटेल वगैरह मिल जाएगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये वाली स्टार्टर की इसकी रिले है, जहाँ पे ये S और T लिखा हुआ है, ST। ओके, ये हमारी रिले कौन सी बन रही है यहाँ पे हमारी रिले बन रही है ये वाली। ये इसकी रिले जो सी स्टार्टर की रिले बन रही है। अगर आप लोगों को गाड़ी वगैरह यहाँ पे स्टार्ट नहीं होती तो आप लोग यहाँ से रिले से डायरेक्ट भी स्टार्ट कर सकते हो। ये रिले मैंने यहाँ पे बाहर निकाल ली है, ये इसके स्टार्टर की रिले है। अगर आप लोगों को गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही तो आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये दो जोन सी पिन है। ओके, ये इसकी मेन की पिन है। आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने एक ऐसी स्पेयर वायर ले लेनी है। वायर का क्या करना है, यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये इसकी रिले है, एक वायर आप लोगों ने यहाँ पे लगा लेनी है। ओके, और दूसरी वायर आप लोग यहाँ पे टच करोगे दूसरी साइड पे तो गाड़ी हमारी स्टार्ट हो जाएगी। स्विच ऑन करके आप लोगों ने यहाँ पे डायरेक्ट लगानी है तो स्टार्ट हो जाएगी। ये आप लोग देख सकते हो यहाँ पे, ये इसकी सिंपल सी लोकेशन थी और ऐसे आप लोग गाड़ी स्टार्ट कर सकते हो।